पिंटू जी आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। पिंटू जी अगर रिंगटोन आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो को कमेंट में अपना नाम लिखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और किसी को भी अपना नाम का रिंगटोन बनवाना है तो इस वीडियो को कमेंट में अपना नाम बताइए, रिंगटोन अगला वीडियो आपका होगा। तो चलिए पिंटू जी रिंगटोन को स्टार्ट करते हैं। पिंटू जी आपका कॉल बज रहा है, कोई आपको बार बार कॉल किए जा रहा है पर आप कॉल नहीं उठा पा रहे हैं। प्लीज़ एक बार कॉल उठाइए और बात कीजिए और जानिए कौन आपको कॉल कर रहा है। मिस्टर पिंटू जी आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है।